Thank you, Father God, for this beautiful day. Hallelujah. Your word says this is the day that the Lord has made, and we will rejoice and be glad in it. Yes, Master. Thank you, Father. Thank you, Lord. For waking us up, giving us this opportunity to come and worship you. Yes, Master. Thank you, Father. We welcome you, dear God. Yes, Lord. We welcome you, Holy Spirit. Yes, Lord. खुदा बाप जी धन्यवाद करते हैं प्रभु जी धन्यवाद पिता परमेश्वर वी लिफ्ट योर नेम ऑन हाई जीसस नेम वी प्रे आमेन आमेन वी ग्रीट यू ऑल इन द नेम ऑफ जीसस वी वेलकम यू थैंक यू फॉर गिविंग अस अपॉर्चुनिटी टू बी विद यू ऑल फर्स्ट ऑफ ऑल वी वांट टू वेलकम आवर चर्च फैमिली एंड वी वांट यू टू नो दैट वी मिस यू ऑल वेरी मच बट एट द सेम टाइम वी आर थैंकफुल for this medium that we can all come together and praise the Lord. Hallelujah. As Bible says, our bodies are the temple of God. Doesn't matter where we are. It's here where we're supposed to worship. It's from here and here where God dwells. Hallelujah. So let's Rab ki hove sana hamesha Rab ki hove sana. Let's worship him. What a delight to come before the King of Kings as he's seated on the throne of majesty and just, you know, open our hearts and just freely worship him without any bondage, without any fear, without any boundaries. As you want, you may clap, you may dance, you may whatever you want to do, let's just worship him, leaving everything aside. Let's sing Rab ki hove sana, because he alone is worthy of glory, honor and praise. रब की होवे सना हमेशा रब की होवे सना प्रभु जी हम पे अनुग्रह कर हमें प्रभु जी परजस लॉर्ड गॉड परजस ओ फादर दैट नथिंग इवल मे बी फाउंड इन अस माफ कर खुदा बाप हमें हमारे गुनाहों को साफ कर प्रभु जी तू कामिल खुदा है प्रभु जी हमें कामिल बना यीशु की मान इन प्रभु जी तू महान है तू सर्वशक्तिमान है तेरा प्यार प्रभु जी महान है मेरे परमेश्वर While we were yet sinners, Christ died for us. Who else will lay
his or her life for sinners. Lord, I thank you that even when I did not know you, you gave your life for my sins. Even when I was in darkness, unaware, ignorant of everything, of your love and grace, you died on the cross and you said on the cross, Sulakshana, I give this life for you. तेरा प्यार महान है प्रभु जी, किसी और तुलना के समान नहीं मेरे परमेश्वर। इसलिए हम तेरे शुक्र गुजार करते हैं, तेरा धन्यवाद करते हैं मेरे परमेश्वर कि तूने हमारे लिए अपनी जान दी, तूने हमसे, हम पापियों से प्रभु जी अद्भुत प्रेम किया। डिस्पाइट अवर शॉर्टकमिंग्स, डिस्पाइट अवर फुलिशनेस, डिस्पाइट अवर ईगो एंड प्राइड, ओ लॉर्ड, गॉड इन नथिंग, लॉर्ड वी थैंक यू. And Lord, may this song bring you pleasure as we sing, Tera Pyar Hai Mahan, Tera Pyar Hai Jaan. Main jo pehle murda tha, I was dead in sin. But when you came in my life, you brought me back to a new life. And now I am in Christ, a new creation. You are in Christ, a new creation. Let's worship him and tell him that we are grateful for his love. Tera pyar hai mahan. Jai jaikar, jai jaikar. Tune mere liye kya kuch na kiya. Thank you, Master. Jai jaikar, jai jaikar. Tune mere Thank you. Tera pyar hai mahaan, tera pyar hai jo maine murda tha. He's a great man. My mother is a great woman. There is none like her. Pride in our earthly parents, in our earthly families. Let's reflect for a moment and see how much pride do we take in our God, in our spiritual life. Oh, how much pride are we taking? What are we declaring to the world that who is he? Who is God to us? The King of Kings and Lord of Lords, God Almighty, Ancient of Days, the Commander of Army. He is our God. Rajaon ka Raja, Prabhuon ka Prabhu. He is our God.
Are we taking pride in that? Are we letting the world know, not merely with our words, but with our lives, that the King of Kings and the Lord of Lords dwells in our lives, that He dwells in our heart, that He is the one that we have submitted our life to? What are we declaring to the world? Yes, it's good to respect our parents, to respect our families, to take pride in them. But how much pride do we take in our God? Not only with the words I say again, I repeat again, but also with the lives that we live, the life that other people see us living. He is the King of Kings. Rajaon ka Raja, Prabhuon ka Prabhu, Shatru ko usne hara diya. Hallelujah. Hame maaf kara, hamare gunaho ko liya, shaitan ko uski jagah dikhai. Mrityu se paar hokar, us wo mara taki hum zinda ho sake. उसने जान दी ताकि हम स्वर्ग के वासी बन सके. बुलाए, I love this verse which says, बुलाए चुने हुए और विश्वासियों के नाम जय पाना ही है, वचन की है आवाज. If you are called, if you feel you are chosen, or believe, I wouldn't use the word feel, but if you believe that you are chosen and you are called by the King, then victory is for sure. Victory is guaranteed. Victory is, there's no ifs and buts. Victory is there to proclaim and lead and love and receive. Jab tak saans rahe kare naam vishram. We run to our workplaces. We run back to our homes. So busy. How often do we run to the places that God wants us to go? How often do we run to the places where somebody needs us? How often do we pick up a phone and call people who need our help or who need our prayers? So He has given us a promise that we are His children and we have victory, but we have a responsibility also. Let's sing this. Time is good. Amen. You know, last Sunday there was too much rain, but this Sunday it's too much sunshine. He is good. Amen. And sabko jai masih ki. We are going to learn today about the faith. Jaisa Anita ne, she sang a song about the faith. Great is thy faithfulness. He is faithful. Yes. He is worthy. Yes. You know, Bible में लिखा है, if we have a faith like a mustard seed, we can move the mountains. Hallelujah. It's not literally. आप Mount Everest के पास जाके खड़े हो, तो बोले कि मेरे पास faith है, विश्वास है, तू move हो जा. No. Any kind of mountain. Any kind of mountain you are facing today. The mountain of sickness. The mountain of financial trouble, there may be family may problem, koi bhi problem hai. If you have faith, Bible mein likha hai, you can move that mountain. Lord, we love you, worship you today. Today we are going to learn from Book of Mark, chapter 5, verse 22 to 34. Let us pray. Thank you, Father. Lord, we love you, worship you. Father, we give you glory, honor and praise because you are worthy. Lord, I surrender myself unto you. Father, give me the unction of the Holy Spirit. Lord, I pray, let your blessing shower upon me, my Lord. Lord, I pray you speak through me, my Lord. Lord, you open our ear and our heart. We may receive the word of God today. Lord, you help me to get better, my Lord. Thank you, Father. We love you, worship you. We give you all the glory, honor, and praise. Prabhuji, dhanyavaad deta hu, mangta hu, Yeshu ke naam se.
आमीन आमीन। जैसा बुक ऑफ मार्क के में अभी पढ़ा गया, अगर आप देखें बुक ऑफ मार्क चैप्टर 4 वर्स 35 से लेके चैप्टर 5 वर्स 43 तक, देयर आर 4 मिरेकल्स हैपन। देयर वाज अ 4 ऐसे मिरेकल थे जो कि इम्पॉसिबल केसेस थे। तो जो बुक ऑफ मार्क है, दिस इज बुक कॉल द होप ऑफ होपलेस। आमीन। अरे भाई बातें भी करना मेरे साथ। आमीन। दिस बुक इज द बुक ऑफ होपलेस। इफ यू आर होपलेस टुडे, यू सेड देयर इज नो होप, गो एंड रीड द बुक ऑफ मार्क। इफ देयर इज अ कोरोना वायरस, डोंट वरी, रीड Psalm 91। तो ये जो इस बुक में ये ऐसे 4 मिरेकल, जो 4 इम्पॉसिबल ऐसी चीजें थी, जो होपलेस जिनकी सिचुएशन थी, प्रभु यीशु ने क्या किया, उनको ठीक किया। ईच केस इज होपलेस। द डिसाइपल, अभी मैं बताता हूं डिसाइपल की बात, डिसाइपल दे वर गोइंग थ्रू इन द स्टॉर्म इन बुक ऑफ मार्क चैप्टर 4 एंड वर्स 38, बट जीसस वॉज एबल टू काम द स्टॉर्म with a simple command. Hallelujah. No one could calm the storm. Just Jesus, he did it in a simple command. There was a demonic person. He was bothering everybody. He was demon possessed. And what happened? Jesus set him free from his bondage with the simple command. Hallelujah. Jesus, on his way, just abhi Sulakshana ne padha ki Jesus was going to Jairus' house, और उसकी बेटी जो कि बीमार थी उसको ठीक करने के लिए जा रहा था। तो क्या हुआ, रास्ते में एक वुमन उसको मिली। दिस वुमन शी वाज सफरिंग फॉर 12 इयर्स। पिछले 12 सालों से वो तड़फ रही थी, मर रही थी। उसने क्या किया, प्रभु यीशु को छू लिया। प्रभु यीशु को छू लिया। आमेन। Today I just want to tell you, if you have a simple faith like a child, एक छोटे से बच्चे के समान आप में विश्वास है, तो सारी चीजें आप बदल सकते हो यीशु के नाम से। Amen. तो जैसा कि सुलक्षणा ने पढ़ा, बुक ऑफ मार्क में पढ़ा गया चैप्टर 5 वर्स 22 एंड 34 पढ़ा। अभी जब देखें कि 20 वर्स 24 से 26, जो वुमन की डिजीज है, जो औरत की डिजीज है, बाइबल में क्या लिखा है। द बाइबल हमें बताता है दिस वुमन गॉट एन इश्यू ऑफ ब्लड। इट लिटरली मीन्स दैट द ब्लीडिंग वॉज कमिंग आउट ऑफ हर बॉडी ऑल द टाइम, नॉन स्टॉप द ब्लीडिंग वॉज कमिंग आउट ऑफ हर बॉडी। जैसे कि हम बोलते हैं कि इशू, बाइबल में इशू इसका मतलब है द फ्लोइंग ऑफ ब्लड कॉन्स्टेंट। अगर उसमें ये प्रॉब्लम थी, इट मीन्स शी वॉज सफरिंग फिजिकली फ्रॉम द, जब उसकी बॉडी से ब्लड निकलते जा रहा था, दिस पुअर वुमन हैव सो मच, वीक होगी, एनेमिक होगी, पेल होगी, और उसमें कोई एनर्जी नहीं रही होगी, उसमें इतनी भी एनर्जी नहीं होगी कि वो कुछ एफर्ट्स कर सके अपने लिए। शी वॉज टोटली फिजिकली एकदम से सफर कर रही थी वो, एंड शी वॉज मेडिकली सफरिंग टू। We are also told that the Bible में लिखा है she had tried all the doctors in the area of where कहाँ यहाँ पर वो रह रही थी। उसने क्या किया, सारे डॉक्टर्स को ट्राई किया, सारे हकीमों को ट्राई किया, सारे जो झाड़ फूक करने वाले हैं उनको ट्राई किया, जो तवीज देने वाले हैं उनको भी ट्राई किया, पर क्या हुआ, कुछ भी नहीं हुआ। बाइबल में लिखा हुआ है कि वो सफर, उसका उसकी जो तकलीफ थी और भी ज्यादा बढ़ गई। She suffered medically. We are told that the Bible
में लिखा है, उसमें बताया गया है। वो उन लोगों के पास गई जो भी उसके घर के आसपास थे। जब भी हम बीमार होते हैं तो हमें कोई प्रॉब्लम होती है तो कोई बोलते हैं, यार उसके पास चला जाओ, उसके पास एक ऐसा मंत्र है वो तुझे ठीक कर देगा, तो हम जाते हैं उसके पास। वो कोई बोलता कि नहीं नहीं वहां पर जाओ, तो हम जाते हैं। पर वो क्या हुआ, वो सारी चीजें उस औरत को और भी खराब करती गई, और भी ज्यादा खराब करती गई। तो उसके बाद क्या, शी सफर्ड इमोशनली। बाइबल में लिखा है 12 साल, 12 साल तक वो सफर करती रही, 12 years। अगर हम उस टाइम में देखें तो उस टाइम में एक आदमी की जो लाइफ स्पैन था कितना होता था, मेबी 40, 50 years or 60 years, नॉट मोर देन दैट। उसमें से 12 साल उसने अपनी जिंदगी के इस तकलीफ में डाल दिए। एंड शी वॉज सो डेस्परेट, बहुत डेस्परेट थी। एंड वो शी वॉज सफरिंग रिलीजियसली टू। जैसा बाइबल, अगर आप बुक ऑफ लेविटिकस पढ़ेंगे, हमें वहां पढ़ने की जरूरत नहीं है, इफ यू रीड द होल बुक ऑफ लेविटिकस, उसमें लिखा है कि दिस वुमन वॉज ए कंसिडर्ड अनक्लीन। उस जमाने में क्या होता था, जब जो औरतों को या किसी को ऐसी बीमारी हो जाती थी उसको अनक्लीन समझते थे, वो किसी को हाथ नहीं लगा सकती थी, जिस चीज को वो हाथ लगाती वो अनक्लीन हो जाता, उसके रिश्तेदार भी उससे दूर चले गए थे, सब लोग उसका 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 छोड़ गए थे उसको वहां पर। तो जब वो अनक्लीन हो गई, जब वो रिलीजियसली भी दूर हो गई, टेम्पल जा नहीं सकती, मंदिर जा नहीं सकती, गुरुद्वारे जा नहीं सकती, कहीं जा नहीं सकती, बिकॉज शी वॉज अनक्लीन, बाइबल में लिखा है। तो शी हैड सफर्ड फाइनेंशियली। बाइबल में लिखा हुआ है कि जितने भी पैसे थे उसके पास उसने सारे के सारे दे दिए, लगा दिए। शी स्पेंड ऑल शी हैड द डॉक्टर एंड देयर यूजलेस रेमेडीज Not helped her at all. डॉक्टर्स की कोई दवा उसको ठीक नहीं कर सकी, किसी भी झाड़ा फूक करने वाले का कोई भी उसको ठीक ना कर सका, कोई भी उसको ठीक ना कर सका। उसने जैसे जहां जहां गई पैसे देते गए। You know, I wonder how many people can identify with this poor woman. Maybe you don't have that kind of illness. Or maybe you're just suffering like her. You're suffering like she was suffering in when she was sorrow. She was suffering when उसके पास finance का कमी था, उसमें वो suffer कर रही थी। वो emotionally suffer कर रही थी। शायद आप में से भी कोई ऐसे लोग हों जो अपने आप को उसकी जगह डाल सकें। This poor woman paint a clear picture of every person who does not know the Jesus Christ, जो Jesus Christ को जानता नहीं है बिल्कुल भी। जो उसको ब्लड इश्यू था, अब यहां पर ध्यान दीजिएगा, जो उसको ब्लड इश्यू था, ब्लड इश्यू की प्रॉब्लम हम सब में है जब तक जीसस हमारे जीवन में नहीं आता। बाइबल में लिखा है कि वी वर बॉर्न सिनर विद द सिन, सिन के साथ पैदा हुए थे। तो ये सिन हमें कहां से मिली, वी इनहेरिट दिस डिजीज फ्रॉम एडम। इफ यू रीड बुक ऑफ रोमन चैप्टर 5:12, जो ये डिजीज है ये बहुत पहले से है। Therefore, just as through one man sin entered the world, and death through sin, and thus death spread to all men because all sinned. The sin entered through one man. वो one man कौन था? Adam. Adam. आदम था, उसके द्वारा ये सिन इस उसका हम सब में आई। ये हम सब में ब्लड इश्यू की प्रॉब्लम है। मे बी वो जो औरत को जो प्रॉब्लम थी, लेडीज प्रॉब्लम, वो हमें नहीं है, बट हमारे खून में वो
प्रॉब्लम है। जब तक प्रभु यीशुआ नहीं आता, आप उसको नहीं बुलाते अपने हृदय में, वो साफ नहीं करता, तो कुछ नहीं होने वाला। जैसे बुक ऑफ रोमन वर्स 3:10 में लिखा है, एज इट इज रिटन, नन इज राइचियस, नो नॉट वन, कोई भी राइचियस नहीं है। मैं बहुत से लोगों को मिलता हूं, कई लोग बोलते हैं मैं तो यार बड़ा रिलीजियस पर्सन हूं, मैं तो बहुत राइचियस पर्सन हूं। नो, बाइबल में लिखा है नो वन इज राइचियस, नो नॉट वन, कोई भी राइचियस नहीं है। कौन है राइचियस? प्रभु यीशु है, प्रभु यीशु है। मैनी पीपल दे स्पेंड देयर लाइफ सर्चिंग फॉर द मीनिंग ऑफ देयर लाइफ। बहुत से लोग सर्च कर रहे हैं, भाई मैं कौन हूं, कहां से आया हूं, मेरा क्या मकसद है इस धरती पर। Many people are searching. If you are searching for the meaning of your life, just knock at Jesus' door. Hallelujah. And He will answer you. Hallelujah. Amen? Amen. He will answer you. अभी चलते हैं फिर उस poor woman के पास, जो ये औरत थी, she उसके पास जो कुछ भी था, she spent all. सब कुछ उसने दे दिया, सब कुछ खत्म कर दिया, सब कुछ खत्म कर दिया। पर उसने एक काम किया कि उसके उसमें विश्वास था। उसने सुना किसी से, किसी ने बोला कि इस शहर में प्रभु यीशु आ रहे हैं, वो प्रभु यीशु हील करते हैं, अगर वो तुझे छू ले तो तेरे ये बीमारी दूर हो जाएगी। हालेलुया, आमेन। जस्ट आई वांट टू टेल यू टुडे, जीसस ही इज कमिंग। इफ यू आर सिक, just touch him with your faith and he will heal you. And किसी ने बताया कि Jesus, the Jesus of Nazareth is coming, तो उसने विश्वास किया। जब हम प्रभु यीशु के ऊपर विश्वास नहीं करते ना, बहुत से लोग हमें बताते हैं Jesus is coming, we don't care, Jesus is the Lord and Savior, really? ऐसा बोलते हैं। जब तक वो छूता नहीं है हमें, या हम अपने आप को खोलते नहीं, अपने विश्वास को नहीं खोलते, तब तक हमारी जिंदगी नहीं बदलती। तो वो जो औरत ने जब सुना कि यीशु आ रहा है इस शहर में, वो यीशु जिसने मुर्दों को उठाया है, वो यीशु जिसने डीमन वाले लोगों को ठीक किया है, वो यीशु जिसने स्ट्रोम को एकदम से शांत किया है, वो यीशु आ रहा है शहर में, तो उसने क्या किया? हालांकि वो वीक थी, कमजोर थी, उसमें ताकत नहीं थी, बिल्कुल वीक थी, पैसे भी नहीं थे उसके पास, शिवस एकदम से उसको अनक्लीन बोल रखा था, लोग उसके पास जाते नहीं थे, वो सब लोग उससे दूर रहते थे, एंड उसने विश्वास के साथ कहा कि आज मैं उस प्रभु यीशु को, उसको छूना चाहती हूं। उसने मन में विश्वास किया कि अगर मैं उसके गारमेंट को भी छू लूंगी ना, तो ठीक हो जाऊंगी। देखिए कैसा विश्वास है, ये कैसा विश्वास है कि उसके गारमेंट के, उसके कपड़े के एक धागे को भी छू लिया तो भी वो ठीक हो जाएगी। तो सौरत ने क्या किया? उस जमाने में औरतें अलाउड नहीं थी मर्दों में जाने के लिए, उस जमाने में नहीं जा सकती थी औरतें, उनको कवर करना पड़ता था, क्या क्या करना पड़ता था, और ऊपर से शी वॉज अनक्लीन। तो इस औरत ने क्या किया? प्रभु यीशु के पास गई, इतनी रश, ढेर सारा रश, एंड प्रभु के यीशु के पास गई। जैसे बोलते ना, दुनिया वालों ना रोको मुझे, मुझे यीशु के पास जाने दो, जाने दो, जाने दो, जाने दो, मुझे यीशु के पास जाने दो। उस औरत ने कहा कि दुनिया वालों मुझे मत रोको। उसने किसी की परवाह नहीं की, किसी की परवाह नहीं की, कौन देख रहा है मुझे, कौन मुझके ऊपर मुझे गाली देगा या क्या करेगा। उसने उस भीड़ को चीरते हुए चली गई यीशु के पास, एकदम से जमीन पर गिरते गिरते इस यीशु के पास गई। उसने उस यीशु के उस कपड़े को टच किया,
सिर्फ एक धागा। बाइबल बुक ऑफ मैथ्यू में लिखा है कि शी टच्ड द हिम ऑफ हिज गारमेंट, एक लटकते हुए धागे को, उसकी जो शॉल का धागा है उसको छुया उसने, तो वो ठीक हो गई। जब वो ठीक हुई, जब उसने यीशु को उस विश्वास के साथ छुआ, तो यीशु ने कहा कि किसने मुझे छुआ है। यू नो, जब हम विश्वास के साथ यीशु के पास जाते हैं, यीशु को पता होता है कि ये बंदा विश्वास के साथ आया है, मुझे इसको ठीक करना है, मुझे इसको आशीष देनी है, मुझे रॉकी को ठीक करना है, मुझे उसको आशीष देनी है यीशु के नाम से। हालेलुया, थैंक यू जीसस, थैंक यू माय लॉर्ड, हालेलुया, थैंक यू फादर। प्रभु यीशु ने पूछा अपने डिसाइपलों को, किसने मुझे छुआ? वहां पर हजारों की भीड़, उसके डिसाइपल बोलते, प्रभु यीशु कितने लोग हैं, कितने लोग तेरे में तुझे छू रहे, तुझे बंप करके जा रहे हैं, हम कैसे बता सकते कि किसने छुआ? कहते, नो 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 नो, समबॉडी टच्ड, किसने मुझे छुआ? जब इस औरत ने सुना तो वह आई प्रभु यीशु के पास, माफी मांगने लगी, प्रभु यीशु मैंने छुआ है, मैंने विश्वास किया, मैंने छुआ। तो उसने कहा, जा बेटी, तेरी सारी बीमारी खत्म और तुझे नजात भी मिलती है। हालेलुया, वहां पर हजारों लोगों ने टच किया, छुआ उसको। हजारों लोग चर्च में जाते हैं एवरीडे, हजारों करोड़ों लोग प्रार्थनाएं करते हैं, हजारों लोग करोड़ों लोग बाइबल पढ़ते हैं, हजारों करोड़ों लोग दे जस्ट फास्ट करते हैं। क्या आप उस विश्वास के साथ करते हो कि आज मुझे प्रभु यीशु को छूना है, प्रभु यीशु को छूना? आप अपने घरों में हो, जस्ट क्लोज योर आईज, तो क्यों ना आज मिलकर उसको छुएं, हम उसको छुए, उसको जाने नहीं देंगे यीशु को आज, जब तक वो हमें आशीष न दे। मैं अपने विश्वास के साथ उसको छूता हूं आज। We are going to sing a song. Hallelujah, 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 Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. He's touching you. वो छू रहा है आज आपको। बस आपको विश्वास के साथ उसके पास आना है। अगर आप फैमिली में बैठे हो, कोई आपकी तरफ देख भी रहा है कि भाई ये क्या कर रहा है, डोंट वरी अबाउट हिम और हर, जस्ट विश्वास के साथ, फेथ के साथ अपने पैरों पे खड़े होकर जस्ट स्ट्रेच योर हैंड, आप अपना हाथ बढ़ाकर उसको छुए, आज उसको छुए। हालेलुया, थैंक यू जीसस। वो वहीं पर आपके पास है, आपको छू रहा है यीशु, आपको छू रहा है। Just touch him, touch him, have faith, have a faith, वो just little faith, छोटा सा faith रखो। जो भी बीमारी है वो ठीक कर रहा है यीशु। Hallelujah, Hallelujah, thank you Jesus, thank you Jesus. Whom the sun set free, he is free indeed.